कर्क राशि के लोगों के लिए आज विशेष रूप से महत्वपूर्ण दिन है। बुध आपकी राशि में मार्गी होकर आपकी व्यक्तिगत शक्ति को दोगुना कर देगा। मानसिक स्पष्टता, आत्मविश्वास और निर्णय लेने की क्षमता में अद्भुत वृद्धि होगी। पारिवारिक मामलों में सुलझाव आएगा और घर में खुशी का माहौल रहेगा। मीन राशि का चांद आपकी भावनाओं को संतुलित रखेगा। आर्थिक स्थिति में सुधार होगा और छुपे हुए धन के स्रोत सामने आएंगे। प्रेम संबंधों में गहरी समझ बनेगी। रियल एस्टेट के कामों में सफलता मिलेगी। स्वास्थ्य बेहतर होगा। आज सेल्फ केयर पर फोकस करें। ये आपके जीवन की नई शुरुआत का दिन है। लकी कलर है चांदी। लकी नंबर है 12। दोस्तों, अगर शिव जी का आशीर्वाद लेना हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट में लिखें ओम नमः शिवाय।